चलिए बनाना शुरू करते हैं आज एक और नई रेसिपी जिसका नाम है ग्रीन वेजिटेबल चिकन। आइए बनाना शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। आइए देखते हैं ग्रीन वेजिटेबल चिकन बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले तो चिकन यहाँ मैंने 1 kg विद बोन लिया है। इसे इस तरह से बड़े बड़े पीसेस से मैंने कट कर लिया था और इसे वॉश करके इसका पानी जो है मैंने ड्रेन आउट कर लिया है। इसके साथ में जो मसाले मुझे लगेंगे, बहुत कम मसाले हैं। गरम मसाला 1 बड़ा चम्मच, चिकन मसाला 1 बड़ा चम्मच और नमक है 1 बड़ा चम्मच। बस इतने ही मसाले लगेंगे और ज़्यादा नहीं लगेंगे। और साथ में मुझे लगेगा अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच और मिर्ची का पेस्ट 1 चम्मच। इसके अलावा कुछ वेजिटेबल्स भी लगेंगी, लेकिन खड़े मसाले बता देती हूँ पहले। 2 बे लीफ है छोटे साइज़ का, 1 चम्मच जीरा है, 8 से 10 काली मिर्च है, 2 इंच का मैंने ये दालचीनी का टुकड़ा लिया था जिसे टुकड़ों में कर लिया है, 4 से 5 लौंग, 4 से 5 छोटी इलायची और 1 बड़ी इलायची है। और आप लोग चाहें तो मसाले और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। फ्रेश क्रीम लगेगा हमें और साथ में कुछ वेजिटेबल्स लगेंगे। वेजिटेबल्स प्लस जो भी हरे मसाले हैं वो ये है। हाफ बंच जो है ना मैंने इसमें कोतमीर काटा है यानी कि धनिया, और हाफ जो है ये सोया है, यानी तकरीबन दोनों जो है आधा आधा कप है कट करने के बाद से। इसके अलावा मैंने प्याज लिए हैं, ये मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। ये हम लोग मसाले के साथ में पीसेंगे ताकि एक अच्छा सा टेक्सचर आ जाए मसाले को। और इतना ही मैंने जो है इसे बारीक कट कर लिया है। साथ में ग्रीन अनियन लगेंगे और ये थोड़े से ग्रीन अनियन के टुकड़े मैंने काट लिए हैं जो मैं पीसूँगी मसालों के साथ में। मेथी मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने कसूरी मेथी यूज़ की है, फ्रेश मेथी नहीं यूज़ की है। ये पुदीने हैं, ये भी 1 बड़ा चम्मच है और 3 हरी मिर्चें हैं और 2 जो है शिमला मिर्चें, मतलब 1 बड़े साइज़ का शिमला मिर्च था जिससे 2 पोर्शन में कर लिया है मैंने। और इसे जो है ना इसे भी मैं जो है थोड़ा सा जो इसका पोर्शन है ये मैं इसको पीस लूँगी साथ में ताकि एक अच्छा सा ग्रीन टेक्सचर आए। हरी मटर है मेरे पास फ्रेश वाली। एक मीडियम साइज़ का मैंने टोमेटो लिया है जिसे हाफ़ कट करके रख लिया है और हाफ़ जो है हम लोग मसाले में पीस लेंगे। बस इतनी ही चीज़ें लगने वाली हैं और आप लोग चाहें तो अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, पालक डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं, अपनी मर्ज़ी है। तो साथ में लगेगा तेल या घी, आपकी अपनी मर्ज़ी, जिसमें चाहें उससे पका लें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। चलिए अभी जो है मसाला हमारा पिसा गया है और अब क्या करेंगे हम लोग, पहले चिकन भून लेंगे और उसके बाद जो है हमारे जो हरे सब्ज़ी है इसको भी काट कर हम लोग भून लेंगे, उसके बाद मिक्स करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे तेल जो है वो गर्म कर लिया है, तकरीबन 2 बड़े चम्मच जितना तेल है। ये जो खड़े मसाले हैं मैं तमाम इसमें डाल दूँगी और इसे 1 मिनट के लिए चटकने देंगे। और थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी बचा के रखी है वो भी इसी में डाल देंगे। अब इसमें मैं डाल दूँगी प्याज। और इसे अच्छा ब्राउन होने तक हम लोग भून लेंगे। चलिए ये भूनता है, उसके बाद हम लोग इसमें चिकन डाल देंगे। ये देखिए प्याज जो है ये हमारी अब लाल हो गई है, इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। अब इसमें हम लोग डाल देंगे मिर्ची का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बार भून लेंगे। बिल्कुल इसे भूनना नहीं है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। अब इसी में हम लोग डाल देंगे हमारी जो चिकन की पीसेस है ये। और चिकन को जो है ना अच्छा वाइट कलर आने तक का हम लोग इसे भून लेंगे, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसे कब तक पकाना है। चलिए जब तक एक तरफ चिकन भुन रहा है तब तक हम लोग जो है ना, मैंने प्याज तेल जो है 1 बड़ा चम्मच मैंने यहाँ गर्म कर लिया है और अब इसमें जो है ये मैंने हरी प्याज जो होता है ना उसका पोर्शन जो है वो डाल लिया था। बस 1 मिनट इसे भून लेंगे और इसके बाद जो है ना हमारी सब्जियां मैंने काट कर धोकर रख ली हुई है वो इसमें डाल देंगे हम लोग। चलिए प्याज जो है हमारी हल्की सी ब्राउन हो गई है, 1 मिनट हो गया है। अब मैं इसमें सोया डाल दूँगी, इसे भून लेंगे। सोए को गलने के लिए थोड़ा टाइम जाता है। शिमला मिर्च और प्याज वगैरह जो है, मटर वगैरह ये जल्दी भून जाती हैं। तो पहले जो है इससे ही हम लोग 1 मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा थोड़ा सा उसके बाद हम लोग बाकी वेजिटेबल जो है वो डाल लेंगे। तो देखिए सोया और कोतमीर जो है इसका हल्का सा जो है कलर चेंज हो गया, इसकी महक भी काफ़ी अच्छी आ रही है। अब इसमें हम लोग जो है ना बाकी वेजिटेबल्स जो मैंने कट करे हैं वो डाल दूँगी। टमाटर हम लोग आखिरी में डालेंगे, पहले इन सब्जियों को थोड़ा सा भूनने देंगे। अच्छी तरह से भून लेंगे इसको भी। तो चलिए 5 मिनट लगेगा चिकन को भी भुनने और इसको भी भुनने, तब तक हम लोग इसको भून लेते हैं और फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी सब्जियां जो हैं अब भुन गई हैं और चिकन भी जो है वो अच्छा गल गया है।
ये देखिए ये भी काफ़ी अच्छा गल गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए लाल होना शुरू हो गया है। इसी बर्तन में से चिकन जो है हम लोग निकाल कर सब्जियों वाले बर्तन में डाल देंगे। और ये जो तेल बचा हुआ है इसमें जो हम लोगों ने चटनी पीसी थी, मैं आपको दिखाई थी शुरू में, वो हम लोग इसमें डाल देंगे। ये देखिए सारे जो चिकन पीसेस हैं ये सब्जियों के साथ बहुत अच्छी खुशबू आ रही, मिली जुली, मैं आपको बता सकती हूँ। दोनों सब्ज़ी और चिकन का जो मिल के एक अलग सी स्मेल है, बहुत अच्छी है। चलिए इनको मैं मिक्स कर देती हूँ इस तरह से। और ये जो हमारा तेल और मसाला थोड़ा सा बचा हुआ है, जो प्याज लाल किए थे हम लोगों ने, वो है इसमें। मैं ये हमारी चटनी जो है ये पीस के जो मिलाया था हम लोगों ने, ये डाल देंगे और इसे भी भून लेंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा भुनने पे आएगा, यानी खौलने पे आएगा, हम लोग इसमें जो है नमक डाल देंगे। मसाला हमारा भुनने पे आया है, अब इसमें जो है ना हाफ़ नमक मैं इसमें डाल दूँगी और हाफ़ जो है मैं इसको मिला लेती हूँ और इसे भुनने देते हैं जब तक ये तेल नहीं छोड़ देता मसाला हमारा। और हाफ़ जो है मैं ये चिकन के पोर्शन में डाल दूँगी ताकि चिकन का जो है ना पानी अब निकले। पहले डालने से क्या होता है कि चिकन जो है ना वो जूसी नहीं बनता है, क्योंकि उसका पानी पहले ही निकल जाता है। और अब जो है इसका जूस निकलेगा तो सब्ज़ियाँ जो है उसके जूस में ही पकेंगी। अच्छे से इसे मिला लेंगे हम लोग। चलिए मसाला भुन जाएगा, ये मिल जाएगा तो हम लोग साथ में इसे मिला के बना लेंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी मसाला जो है ये अच्छा भुना गया है। अब इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं भुनना है। अब ये जो हमारी सब्ज़ी है, हम चिकन और वेजिटेबल्स, इसको हम लोग इसमें शिफ्ट कर लेंगे और सिर्फ 2 मिनट के लिए दोनों को मिक्स होने तक का भून लेंगे। पहले एक बार मिक्स कर लेती हूँ। चलिए मैं 2 मिनट तक का इसको भून लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये हो गया है। अब इसमें मैं जो है ये चिकन मसाला और गरम मसाला जो है ये डाल दूँगी, गैस बंद कर दूँगी और इसके ऊपर जो है ग्रीन अनियन वगैरह जो है इसे उसको इससे डेकोरेट कर लूँगी। तो चलिए मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये तैयार है गर्मा गर्म, बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी ग्रीन वेजिटेबल चिकन। आप लोग इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा।